एवरीवन, आज मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग हुक्का स्मोक करते हुए टॉर्नेडो कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको इस बात का याद रखना है, ध्यान बिल्कुल ऐसा रखना है कि आपका जो स्मोक है काफ़ी डेंस होना चाहिए। और टॉर्नेडो बनाने के लिए मैं इसका यूज़ करूँगा क्योंकि मेरी टेबल थोड़ी सी नीचे है। तो मैं आपको पहले दिखाता हूँ कैसे बनाते हैं। ये देखिए, एक तो ये ट्रिक हो गई टॉर्नेडो बनाने की, थोड़ी सिंपल है। सबसे पहले जब हम टॉर्नेडो को उठाते हैं तो स्मोक यहाँ से आना चाहिए, मतलब स्मोक यहाँ रहना चाहिए हम लोग के हैंड पे। और याद रखें कि फिंगर टिप्स ऐसे होनी चाहिए जिससे ऐसे आप कर सकते हैं इसको। और दूसरी वीडियो ये है कि हाउ टू मेक रिंग्स, स्मोक रिंग्स। ये भी है, हटअप नहीं है। स्मोक रिंग निकालने के लिए आप लोगों को अपने मुंह का शेप ओ शेप में आपको रखना पड़ेगा। और ओ शेप रखने के लिए स्मोक थोड़ा डेंस होना चाहिए। फिर आप जैसे हम लोग कफ मेथड जो होता है, कफ मेथड, उसके थ्रू हम लोग सर्कल्स निकाल सकते हैं। तो एक बॉर्डर में आपको दिखा देता हूँ टॉर्नेडो कैसे बनता है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक्स, बाय बाय।